हमारे गांव में इतने प्रतिभाशाली बच्चे हैं कि देखना अभी जो है आवाज़ निकालेंगे। सबसे पहले पिल्ले की आवाज़। हाँ, ब- बहुत अच्छे। हाँ, फिर दूसरे पिल्ले की आवाज़। हाँ, ये पिल्ला थोड़ा कमज़ोर है लेकिन ठंडी खाया हुआ है। अभी बकरी की आवाज़ आप लोगों के सामने आ रही है। वेरी गुड। अभी अगली बकरी की आवाज़ आएगी। ये एकदम असली आवाज़ है। बहुत अच्छे। इस तरह से आज बच्चों ने अपनी कला का प्रदर्शन किया। आज के लिए इतना ही। ओके, राधे राधे। वेरी गुड।